अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू किचन विद हफ्सा। ये मेरी पहली वीडियो है और उम्मीद करती हूँ कि यही आप सबको पसंद आएगी। आज हमारे किचन में बन रहा है पिज़्ज़ा। तो उसकी सबसे पहले डो तैयार करने के लिए हमें चीज़ें चाहिए। 2 कप मैदा, हाफ टी स्पून नमक, 2 चम्मच खुश्क दूध, खमीर 1 चम्मच, काली मिर्च लेंगे हाफ टी स्पून, 1 चम्मच चीनी लेंगे और इसमें से सिर्फ 2 चम्मच हम लेंगे ऑयल। और मैं आज बिल्कुल डिफरेंट डो बना रही हूँ, तो उसके लिए चाहिए पार्सले। अब हम इसका आटा गूंद लेंगे। एक लेंगे बाउल, सबसे पहले उसके अंदर हम मैदा डाल देंगे, 2 टेबलस्पून खुश्क दूध, हाफ टी स्पून नमक, काली मिर्च, और इसे पानी में मिक्स करने की ज़रूरत नहीं है, पहले से ही पाउडर वाला है खमीर। 1 चम्मच चीनी और ये ड्राई पार्सले। ये बिल्कुल थोड़े से लेंगे और 2 चम्मच कुकिंग ऑयल। ये आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसे मिक्स कर लेंगे। अब हम इसके आटे के हिसाब के साथ ही इसके अंदर हम पानी ऐड करेंगे थोड़ा सा, जिससे हमारा आटा सही से गूंद जाए। ये हम अच्छी तरह इसका आटा गूंद लेंगे ताकि इसमें कोई भी गिल्टी ना रहे। अब इसका हमने आटा अच्छी तरह गूंद लिया है। अब हम इसमें हमने खमीर डाला, तो इसे राइस होने के लिए हम इसके ऊपर इसे 1 घंटे के लिए छोड़ देंगे। थोड़ा सा इसके ऊपर ऑयल लगा देंगे। ऊपर भी और नीचे भी, और इसे हम ढक देंगे। हमें अवेलेबल ना हो। अब हम लेंगे, ये हमने 7 से 8 टमाटर लिए हैं, उबाल के इसके छिलके मैंने उतार दिए हैं, ठीक है। और उसके बाद केचप लिया है 2 चम्मच, ये आप केचप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आ जाता है प्याज लिया है चॉप किया हुआ, बारीक बारीक चॉप कर लें आप इसे। हम कुकिंग ऑयल लेंगे 2 से 3 चम्मच, 3 चम्मच हम कुकिंग ऑयल लेंगे। उसके बाद 1 चम्मच हम लेंगे चीनी और 1 चम्मच ही हम नमक लेंगे। और ये 20 से 21 जो हैं लहसुन के वो लेंगे। और ये है रेड मिर्च जो होती है, ये वाली दानेदार मिर्च वो। और उसके बाद हम लेंगे ऑरिगेनो लेंगे, लीव्स वाला, पत्तों वाला ले लें या आप पाउडर वाला ले लें, वो आपकी चॉइस है। उसके बाद हम लेंगे मिक्स हर्ब और हम उसके लिए हमें यूज़ होगा थोड़ा सा पानी।
के इसे ठंडा किया। ठंडा करने के बाद इसे मैंने ग्राइंड कर लिया। ग्राइंड करने के बाद ये ऐसे मिक्सर चा बन गया। ये आप इजीली पिज़्ज़े के ऊपर इजीली यूज़ कर सकते हैं। अब हमें पिज़्ज़े की टॉपिंग के लिए जो सामान चाहिए वो हमने बोनलेस गोश्त लिया है, इसके इस साइज़ का आप काट लें। और मशरूम लिए हमने, ग्रीन ऑलिव्स और ब्लैक ऑलिव्स लिए। और उसके बाद शिमला मिर्च लिए, आप अपने मुताबिक काट सकते हैं, जिस मर्जी शेप में काट लें। उसके बाद प्याज मैंने बरीक बरीक काट लिया है, ये मैंने अपने शेप के मुताबिक काटा। उसके बाद पिज़्ज़ा सॉस बिल्कुल ग्राइंड करके मैंने इसका मिक्सचर बना लिया। उसको जो हम पिज़्ज़े के लिए चीज़ यूज़ करेंगे वो पिज़्ज़ा चीज़, इसका टेस्ट सब मोज़रेला चीज़ से बिल्कुल डिफरेंट है। ये पिज़्ज़े के लिए बिल्कुल फिट है। अब हम ये गोश्त को पकाएं, बनाना कि मैं आपको ये कैसे हम बनाएंगे, आपको भी तरीका इसका बताती हूँ। अब ये देखिए, जो हमारा आटा था ये बिल्कुल राइस हो चुका होगा अच्छी तरह से। अब हम इसकी थोड़ा सा गूंद के इसे हम जस्ट 2 से 3 मिनट इसे रखेंगे। रखने के बाद हम इसकी रोटी बना के मैं भी आपको आगे बताती हूँ कि इसे हम कैसे इसकी टॉपिंग करेंगे। अब हम मैं आपको इसका बताती हूँ, हम थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे यहाँ पे। और हम इसकी अब आपको बताते हैं इसकी रोटी कैसे बनाएंगे हम पिज़्ज़े की। ये अच्छी तरह हम इसको बेल लेंगे। अब मैंने इसको पिज़्ज़ा ट्रे में रख लिया। हम एक फोर्क की मदद से इसके अंदर हम कट लगा देंगे और इसको हम तकरीबन 10 से 15 मिनट रख देंगे इसको फूलने के लिए। इससे ये होता है कि पिज़्ज़े की डो अच्छी बन जाती है और फूल अच्छी तरीके से जाता है। मेरे हिसाब से जितने आप कट लगाओगे उतना ही इसकी डो अच्छी रहेगी और नरम रहेगी, हार्ड नहीं होगी। अब ये मैंने देखें, अब ये अच्छी तरह फूल चुका है। ये आपको दिख भी रहा, मोटा मोटा हो चुका है। अब मैं आपको इसकी टॉपिंग करना सिखाती हूँ। सबसे पहले हम 2 चम्मच केचप लगाएंगे इसके ऊपर और इसे ब्रश की मदद के साथ अच्छी तरह से चारों तरफ ये देखिए, मैं हल्की हल्की इसके ऊपर चीज़ पहले लगा देंगे, थोड़ी थोड़ी, ज़्यादा नहीं लगाइएगा क्योंकि अभी इसके ऊपर भी लगानी है हमने। ये पिज़्ज़ा मैं आपको माइक्रोवेव ओवन के अलावा कुकिंग रेंज नहीं भी है तो आप इसे इजीली घर पे बना सकते हो। तसला लेके बड़ा
इसमें आपको वो भी सिखाती हूँ वो कैसे हम बनाएंगे, तो वो घर पे इसे इजीली बना सकते हो। ये हम चिकन रख देंगे। अच्छी तरह लगाइएगा ताकि हर पीस में से ये बन बैठ जाए। इसके अंदर नमक, काली मिर्च का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसलिए आप काली मिर्च वाला भी बना लें, वो भी अच्छा रहता है। जितनी टॉपिक अच्छी होंगी उतना ही पिज़्ज़ा अच्छा बनेगा। ये देखिए मैंने जो प्याज हल्का हल्का ब्राउन किया था, ये भी आप थोड़ा सा डाल दें। ये देखिए मैंने प्याज हल्का सा ब्राउन किया था, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना, हल्का हमसे फ्राई किया था मैंने इसे ना, तो ये मैंने बारीक काटा है, तो ये आप लगाइए। और थोड़ा सा कच्चा प्याज है, उससे ये होता है कि स्मेल उसकी अच्छी आती है, पिज़्ज़ा का टेस्ट अच्छा हो जाता है उसका। आप चाहो तो ग्रीन अकेले भी यूज़ कर सकते हो, ब्लैक भी कर सकते हो, या मैं तो दोनों इकट्ठे ही कर रही हूँ, आपके आगे चॉइस है, जो मर्ज़ी कर लो आप। ज़्यादा ना यूज़ कीजिए ताकि किसी किसी को अच्छे भी लगते हैं, किसी किसी को नहीं भी अच्छे लगते। ठीक हो गया, ये देखें ये भी हमारा तैयार हो गया। अब हम इसके ऊपर चीज़ लगा देंगे। पिज़्ज़ा ज़्यादा चीज़ वाला ही अच्छा लगता है, जितनी चीज़ होगी उतना ही पिज़्ज़ा अच्छा लगेगा। ये देखिए अब हमने अच्छी तरह चीज़ लगा ली इसके ऊपर। अब हम इसके ऊपर ये जो प्याज हमने फ्राई किए बगैर, मतलब कच्चा प्याज हमने इसके ऊपर लगाएंगे। थोड़ा थोड़ा लगाओगे तो इससे टेस्ट भी अच्छा आएगा, उसमें खुशबू बहुत अच्छी आती है इसकी। ज़्यादा नहीं लगाइएगा क्योंकि नीचे भी प्याज है तो फिर ज़्यादा प्याज भी अच्छा भी नहीं लगता इसके अंदर। क्वांटिटी देख के लगाइएगा, मतलब इसकी मैंने चीज़ इसमें सिर्फ आधा कप यूज़ की है। मैंने पिज़्ज़ा चीज़, इसका टेस्ट अच्छा बहुत होता है, आप भी ट्राई करना, पिज़्ज़ा चीज़ बहुत अच्छी चीज़ है। ये देखिए अब मैंने ये भी शिमला मिर्च भी फ्राई किए बगैर, ये भी ये देखिए बस लास्ट। अब हम इसके ऊपर ये रेड चिली से हम इसके ऊपर थोड़ी सी कर देंगे ताकि इसे स्पाइसी हो जाएगा और अच्छा आएगा। ये भी ये देखिए अब हमारा पिज़्ज़ा बिल्कुल तैयार है। जो हमारा तसला है वो बिल्कुल गर्म होने के लिए हमने रख दिया हुआ है, वो गर्म होगा तो फिर हम इसे, फिर आपको बताती हूँ इसे बेक कैसे करना है। ये देखिए मैंने तसला प्री हीट होने के लिए पहले 15 मिनट के लिए रख दिया था, जिसके अंदर हम पिज़्ज़ा रखेंगे। ये मैंने अंदर स्टैंड रखा हुआ ताकि ध्यान से आप अपने हाथ में। अब हम इसे लो फ्लेम पे रख देंगे 15 से 20 मिनट तक। ये देखिए अब इसे 15 मिनट हो चुके हैं। अब मैं आपको निकाल कर दिखाती हूँ, बिल्कुल बन चुका है। ये देखिए अच्छी तरह ये बिल्कुल फूल चुका है, इतनी अच्छी डो लग रही है इसकी, बिल्कुल ये सॉफ्ट डो है। ये डो सख्त कभी भी नहीं बनेगी, क्योंकि पिज़्ज़े में मेन चीज़ होती है डो है। मैं आपको इसके पेस्ट को कभी दिखाती हूँ, उसके नीचे वाली तय किस तरह बनी होती है। ये देखिए बिल्कुल ये पिज़्ज़ा बिल्कुल तैयार है। ये देखिए कोई भी नहीं कह सकता कि ये हमने तसले में बनाया है घर पे।
ये आपको मैं उठा कर दिखाती हूँ, उसकी डोर चेक कीजिएगा। ये देखिए इसकी बैक साइड इतनी अच्छी तरह रोस्ट हो चुकी हुई है। ये देखिए बिल्कुल ही सॉफ्ट। आप अब इसे खाएं हॉट सॉस और केचप के साथ। बिल्कुल भी आप इसे इजीली बना सकते हो। कि आपको इसकी समझ नहीं आती तो आप मुझसे पूछ भी सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर टैप करना मत भूलिए, ताकि आपको मेरी हर न्यू आने वाली रेसिपी अब तक इजीली पहुंच सके। अब इतने के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं अगली न्यू रेसिपी में।